एक लाइव शो में वाटर पार्क में सब कुछ मामूल के मुताबिक चल रहा था। जेसिका अपने पसंदीदा ओरका के साथ परफॉर्म कर रही थी। तमाशाई तालियां बजा रहे थे जब अचानक एक खौफनाक वाकया पेश आया। ओरका ने अचानक जेसिका पर हमला कर दिया। पानी में सब कुछ शोर और चीखों में बदल गया। लोगों ने उसे रोकने की कोशिश की, मगर देर हो चुकी थी। जेसिका जख्मी होकर पानी में डूब गई और पूरा शो एक खौफनाक हादसे में बदल गया। लेकिन आज भी सवाल यही है, क्या ये बस एक एक्सीडेंट था या ओरका के दिल में कोई छुपा हुआ